अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आजकल बहुत सारे मोबाइलों में ये मसला आ रहा है, जैसे अपने मोबाइल के साथ कोई डिवाइस ब्लूटूथ के ज़रिए कनेक्ट करते हैं तो आपको साउंड नहीं आता, यानी आपको आवाज़ नहीं आती। कोई वीडियो देखते हो, कोई ऑडियो देखते हो, उसकी आवाज़ नहीं आती। तो इस मसले को आपने कैसे हल करना है? सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम वीडियो को सबसे पहले मिल सकें। तो सबसे पहले आपने डिवाइस को कनेक्ट कर लेना है। ये देखें, मेरे पास KT71 डिवाइस कनेक्ट है। आपने अपने ब्लूटूथ पे लॉन्ग प्रेस करना है, मोर ब्लूटूथ सेटिंग, इसमें आपने चले जाना है। उसके बाद ये मेरे पास ब्लूटूथ ऑन हो चुका है। तो इधर ये देखिए KT71 कनेक्टेड लिखा हुआ है, ये मेरी डिवाइस कनेक्ट है। तो इसके आगे आपको सेटिंग का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपने फ़ोन कॉल्स, मीडिया, ऑडियो, इनपुट डिवाइस आपने सारा ऑन किया हुआ है। तो आपने फ़ोन कॉल्स और मीडिया ऑडियो को आपने बंद कर देना है। बंद करने के बाद आपने दोबारा इसे ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपने अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर देना है। जैसे आप रीस्टार्ट करके अपने मोबाइल को वापस आएंगे तो आपकी इंशाल्लाह ये साउंड वाला मसला हल हो जाएगा। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।